मैं यहाँ मौजूद हूँ फेडरल बेरिया के इलाके में, जहाँ ग्राउंड +2 की तामीरात जारी है। आइए इनसे जानते हैं कि इनके पास NOC है, SBA का सर्टिफिकेट है या फिर इनके पास मैप है। आइए इनसे बात करते हैं। तो काम कर रहे हैं आप यहाँ पे? वो आएगा बताएगा, हम तो नहीं है। कब आए हो? नए कब आए हो? सुबह आए हो? नहीं, इससे पहले बाद। इससे पहले इसकी बात है। कब से काम चल रहा है ये तुम्हें पता? ये तो उसको मालूम होगा, वो आ रहा नहीं है। पता। ठेकेदार का नाम क्या है? ठेकेदार का जफर। क्या नाम है? जफर। जफर नाम। अच्छा, ये ग्राउंड +2 है। तुमने जब यहाँ आए थे तुम्हें पता है कि यहाँ पे कानूनी है, गैर कानूनी है, गलत बनाया जा रहा है, किसी और को बनाया जा रहा है? हमें तो मालूम का नहीं है। तो पता होना चाहिए ना तुम्हें। किसको? तुम्हें नहीं पता कुछ भी? नहीं, हमारा वो जो बना रहे हैं उनको, हम तो लोग तो मजदूर हैं, हमको क्या पता। अच्छा, आप कब से हो यहाँ पे? 1 महीना हो गया। 1 महीना हो गया? 1 महीने से क्या कर रहे हो यहाँ पे? वैसे ही काम क्या कर रहे हो? ईंटें उठाते हो, बजरी बनाते हो, क्या करते हो? मजदूरी करते हैं। क्या मजदूरी करते हो? यही मिस्त्री के साथ। अच्छा, जी। तुम्हें पता है कि ये कानूनी है या गैर कानूनी है? हमें क्या पता, हम तो मजदूर हैं, वो सेठ। अच्छा, सेठों को पता, मतलब काम कर रहे हो ये भी नहीं पता तुम्हें? हॉस्पिटल में जाते हो ये पता होता है कि डॉक्टर जो है वो डॉक्टर है भी या नहीं है? वो तो पता होता है। तो यहाँ पे क्यों नहीं पता? हमारा क्या पता, वो तो सेठ है हमारे। बस पैसे मिल रहे हैं ना, काफ़ी है। हाँ, काफ़ी है। जी नाज़रीन, हम यहाँ मौजूद हैं फेडरल बे एरिया पर, जहाँ पे ग्राउंड +2 गैर कानूनी इमारत की तामीरात जारी है। आइए यहाँ के ठेकेदार और दीगर अफराद से बात करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि क्या चल रहा है। बस हमें ये जानना है कि यहाँ पे ग्राउंड +2 की इमारत बनाई जा रही है, इससे कोई आपको मसला तो नहीं? मुझे तो ऐसा कोई मसला नहीं, लेकिन मजमूई तो पता है लोगों को मसला पानी सीवरेज दोनों का हो जाएगा। और इतनी ऊंची इमारत है, उससे कोई आपको मसला नहीं होगा? उससे मेरी हवा रुक सकती है, लेकिन नक्शे पास होते हैं, आप लोग इजाज़त देते हैं तो सब काम होते हैं। जी नाज़रीन, हम यहाँ मौजूद हैं FB एरिया के एक इलाके में, जहाँ गैर कानूनी 2 मंजिला इमारत की तामीरात जारी है। ये हमसे बात नहीं करना चाहते, हमें NOC नहीं दिखाना चाहते, हमें SBA का सर्टिफिकेट भी नहीं दिखाना चाहते, नक्शा भी इन्होंने पास किया है या नहीं ये भी नहीं पता हमें। कैमरामैन फ़हीम शेख के साथ सदफ शम्स, बका न्यूज़, कराची। The latest news at your fingertips. At I, we feel it's essential to give you, our viewers, access to news wherever you are, whenever you want. Easy to use and a simple interface, giving you the best usability factor. Watch live streaming in HD quality. World news, making sure you're in touch with the world. And much more.